गवर्नमेंट की जानिब से FED फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो प्रॉपर्टी के ऊपर लगाई गई थी उसका खात्मा कर दिया जा रहा है। जायदाद की खरीदो फरोख्त पर 0.5% यानी कि 0.5% टैक्स की अदायगी करनी पड़ेगी, जो कि ना के बराबर ही है। अब गवर्नमेंट लेट फाइलर की कैटेगरी को बिल्कुल खत्म कर रही है। अब फाइलर होगा और नॉन फाइलर होगा, दो ही कैटेगरीज होंगी। घर कहाँ पे तामीर होता है? घर प्लाट के ऊपर तामीर होता है। तो सबसे पहले गवर्नमेंट को प्लाट के हवाले से लोगों को छूट देनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शन से पाकिस्तान की 42 इंडस्ट्रीज और भी वाबस्ता होती हैं। 42 इंडस्ट्रीज का मतलब है लाखों करोड़ों लोग जो है इस इंडस्ट्री से वाबस्ता है, उनका रोजगार इससे वाबस्ता है। गवर्नमेंट के इस इकदाम से इन तमाम लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे और बेरोजगारी का खात्मा होगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद परवेज खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान प्रॉपर्टी एडवाइजर। आज हम आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आए। गवर्नमेंट की जानिब से 7 टैक्सेस जो कि प्रॉपर्टी के ऊपर लगाए गए थे उसका खात्मा अन करीब गवर्नमेंट करने जा रही है। वो कौन कौन से टैक्सेस हैं उसकी तफसील में आपको बताऊंगा। इस हवाले से मैं गवर्नमेंट को ये कहूंगा कि उसको बहरहाल अकल आई है, देर से आई है, चले कम अज कम आ तो गई ना। कहते ना कि देर आया दुरुस्त आया। इस हवाले से सबसे पहले नंबर पर तो गवर्नमेंट की जानिब से FED फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो प्रॉपर्टी के ऊपर लगाई गई थी उसका खात्मा कर दिया जा रहा है। यानी कोई प्रॉपर्टी जैसे DHA वैली की फाइल है, वो हम अगर फर्ज करें लेते थे या खरीदते थे या बेचते थे, उसका अलॉटमेंट लेटर लेने के लिए जाते थे, उसके ऊपर यानी कि 9 लाख रुपए उस फाइल के अंदर जमा होते हैं 8 मरले के ऊपर, तो 9 या 27,000 रुपया हमें टैक्स अदा करना पड़ता था। इसी तरह से बैलेटेड फाइल जो थी उनके ऊपर जाहिर सी बात है कि SDC एस्केलेशन भी जब हम जमा करवा देते हैं वो तकरीबन कुछ 19.5 लाख रुपया उसके अंदर जमा हो जाता है। उसी हिसाब से उसके ऊपर 3% के हिसाब से हमें इजाफी गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता था। वो टैक्स अब बिल्कुल जीरो होने जा रहा है, यानी कि वो गवर्नमेंट खत्म कर रही है। इसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर गवर्नमेंट प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के ऊपर 4% टैक्स लिया करती थी। अब उसको भी गवर्नमेंट बिल्कुल खत्म कर रही है, तकरीबन ना के बराबर करने जा रही है। यानी कि अब आपको जायदाद की खरीदो फरोख्त पर 0.5% यानी कि 0.5% टैक्स की अदायगी करनी पड़ेगी, जो कि ना के बराबर ही है। तीसरे नंबर पर गवर्नमेंट ने फाइलर की 3 मतलब बनाई थी कैटेगरीज, फाइलर, नॉन फाइलर, और नई शिक का इजाफा किया गया था लेट फाइलर का। अब गवर्नमेंट जो है कि लेट फाइलर वाला मामला ये खत्म कर रही है। अब या तो बंदा फाइलर होगा या नॉन फाइलर होगा। तो ये भी एक खुशखबरी है कि बिला वजह के लिए फर्ज करें कि आज आप फाइलर बनते थे तो गवर्नमेंट कहती नहीं जी आप तो अभी नए फाइलर बने, लिहाजा आपको हम लेट फाइलर काउंट करेंगे। फाइलर के ऊपर 3% था, लेट फाइलर पे 6% था, और नॉन फाइलर के ऊपर 10.5% या 14% के हिसाब से गवर्नमेंट की जानिब से टैक्स लगाया जाता था। अब गवर्नमेंट लेट फाइलर की कैटेगरी को बिल्कुल खत्म कर रही है। अब फाइलर होगा और नॉन फाइलर होगा, दो ही कैटेगरीज होंगी। अगर आप अपने आप को FBR के अंदर रजिस्टर्ड करवा लेते हैं, यानी टैक्स पेयर की कैटेगरीज में अपने आप को शामिल करवाते हैं, तो आप डायरेक्टली फाइलर ही तस्वुर होंगे, लेट फाइलर आप नहीं बनेंगे। इसके अलावा गवर्नमेंट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से बहुत बड़ा पैकेज लेके आ रही है और IMF के साथ गवर्नमेंट के मुज़ाकरात चल रहे हैं और उसको एक हतमी शक्ल देने जा रही है। यानी कि कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री को गवर्नमेंट की जानिब से बहुत ज्यादा मराद दी जाएंगी और लोगों की हौसला अफजाई की जाएगी। जैसा कि आपको मालूम है पाकिस्तान में घरों की शॉर्टेज कितनी ज्यादा है, लोग बेचारे बेघर हैं, किराए के ऊपर रुल रहे हैं। तो गवर्नमेंट चाहती है कि हर बंदे का अपना घर हो, तो गवर्नमेंट एक मराठी पैकेज लेकर आ रही है। गवर्नमेंट जब घरों के हवाले से मराठी पैकेज देगी तो घर कहाँ पे तामीर होता है? घर प्लाट के ऊपर तामीर होता है। तो सबसे पहले गवर्नमेंट को प्लाट के हवाले से लोगों को छूट देनी पड़ेगी। तो ये जितने भी टैक्सेस का खात्मा कर रहा है ये उसी जानिब गवर्नमेंट का पहला कदम है, ताकि लोग अपना घर बना सकें। क्योंकि कंस्ट्रक्शन से पाकिस्तान की 42 इंडस्ट्रीज और भी वाबस्ता होती हैं। आप देख लें कि जितना भी मटेरियल है, आपका सरिया है, शीशा है, अल्मुनियम है, मतलब बिल्डिंग मटेरियल, पेंट है, तो ये 42 इंडस्ट्रीज का मतलब है लाखों करोड़ों लोग जो है इस इंडस्ट्री से वाबस्ता है, उनका रोजगार इससे वाबस्ता है। गवर्नमेंट के इस इकदाम से इन तमाम लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे और बेरोजगारी का खात्मा होगा। ये बहुत अच्छा इकदाम है गवर्नमेंट की जानिब से। इसके अलावा पहली मर्तबा घर की खरीदारी पर टैक्स में मुकम्मल तौर पर छूट दी जाएगी। घरों के लिए आसान कर्जे की स्कीम शुरू की जाएगी, यानी कि 5 साल से लेकर 20 साल तक की मुद्दत के लिए आपको कर्जा दिया जाएगा, वो भी बहुत आसान शराइत पर। इसके अलावा तमाम घरों को ट्रिपल स्टोरी यानी 3 मंजिला बनाने की इजाजत होगी, ताकि जो ज़रूरी रकबा हमारे मुल्क में कम से कमतर होता जा रहा है वो उसकी रोकथाम हो सके।
और लोग एक ही यानी कि प्लाट के ऊपर 3 मंजिलें बनेंगी तो 3 फैमिलीज बआसानी वहां पर एडजस्ट हो सकेंगी। अब मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये गवर्नमेंट की जानिब से रिलीफ पैकेज का अनाउंस होने वाला है, जिसका आप समझ लें कि इसी महीने के फरवरी के मिड तक जो है इसका ऐलान हो जाएगा। लिहाजा जो लोग भी सेल परचेज करना चाहते हैं, कोई खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं, वो इंतजार कर लें थोड़ा सा, यानी 15 फेब के बाद अगर वो ट्रांजेक्शन करेंगे तो उन्हें टैक्स के हवाले से काफी फायदा हो सकता है। लिहाजा अब मैं आपको थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि गवर्नमेंट ने जो भी रिलीफ दिया है उस रिलीफ का आपको क्या फायदा हुआ, किस बंदे को कितना फायदा पहुंचा है। 5 करोड़ या उससे कम की कोई प्रॉपर्टी आप पहले खरीदा करते थे तो गवर्नमेंट की जानिब से उस पर 3% टैक्स आयद किया जाता था। अब आपको सिर्फ 1% टैक्स देना होगा, यानी कि एक इसमें बहुत बड़ा रिलीफ आपको मिल रहा है कि 3% से डायरेक्ट 1% पे आप आ रहे हैं। दूसरी कैटेगरी थी 5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ तक, यानी कि 5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ की कोई भी प्रॉपर्टी आप खरीदते थे, पहले उस पर गवर्नमेंट की जानिब से 3.5% टैक्स आयद होता था। अब गवर्नमेंट उसको खत्म करके 1.5% पर ला रही, यानी कि 1.5% टैक्स की आपको अदायगी करनी होगी। तीसरी कैटेगरी थी 10 करोड़ से जायद, यानी कि 10 करोड़ से लेके 20 करोड़ हो या 50 करोड़ हो, यानी अनलिमिटेड जितनी भी प्रॉपर्टी आप उस वक्त खरीदा करते थे तो गवर्नमेंट की जानिब से उस पर 4% टैक्स लागू हुआ करता था। अब गवर्नमेंट उसको खत्म करके 2% कर रही है। इस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये सारे इकदाम बहुत खुश आएंगे। इसकी वजह से कि प्रॉपर्टी की इंडस्ट्री में इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, लोगों का कारोबार चलेगा और आपकी हाउसिंग इंडस्ट्री बहुत ज्यादा तरक्की करेगी और उससे रिलेटेड जितने भी शोबे हैं उन तमाम के अंदर भी लोगों को फायदा होगा। गवर्नमेंट ने टैक्सेस क्यों कम किए इसका भी मैं थोड़ा पस मंजर आपको बता दूं। एक्चुअली हुआ यह था कि गवर्नमेंट ने आईएमएफ के कहने पर लोगों पर बेतहाशा टैक्सेस की भरमार कर दी थी, लेकिन हासिल क्या हुआ, यानी जितने पहले टैक्सेस आपको मिलते थे उससे बहुत ज्यादा कम हो गए, यानी टैक्स की परसेंटेज तो आपने बढ़ा दी लेकिन हासिल क्या हुआ, लोगों ने ट्रांजैक्शन ही बंद कर दी, यानी कि सेल परचेज ही बंद हो गई। मैं आपको बताऊं पिछले दिनों मेरा काम क्योंकि डीएचए से रिलेटेड है, मैं डीएचए गया हूं, वहां पर जाके जो एक साहब है यहाँ पे डीएचए के अंदर जो भी हमारी ट्रांजैक्शन करते हैं उससे जाके मैंने पूछा कि आजकल कितनी ट्रांसफर हो रही है। उसने कहा डॉक्टर साहब हमारी जो है यहाँ पर ट्रांजैक्शन आप सेफ साइड देख लें तो एक हफ्ते में बमुश्किल 150 प्लाट की ट्रांसफर होती है, यानी पूरे डीएचए की डीएचए वैली समेत 150 प्लाट्स ट्रांसफर होते हैं। और यानी कि ये तो गवर्नमेंट के टैक्स लगाने के बाद की सूरत हाल है, उससे पहले रोजाना की बुनियाद पर 150 से ज्यादा ट्रांजैक्शन हुआ करती थी। आप देख लें कि कितना फर्क पड़ा है। गवर्नमेंट को क्या हासिल हुआ, कुछ हासिल नहीं हुआ, लोग परेशान हुए, इंडस्ट्री को आपने तबाह कर दिया, लोगों को बेरोजगार आपने कर दिया। अच्छा हुआ गवर्नमेंट ने होश के नाखून ले लिए, इससे यकीनन लोगों को फायदा होगा। अगर ये मालूमाती वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको आपने लाइक जरूर करना है। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और हमारी इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और वो भी इससे मुस्तफीद हो सके। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।